दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के बारे में। इसके टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है। आइए मैं आपको सीधा रिजल्ट पर लेकर चलता हूं। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं सीधा रिजल्ट पर आ गया हूं और ये लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, अशोक मार्ग, लखनऊ, पिन कोड वगैरह दिया हुआ है। दोस्तों मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इसमें लिखा हुआ विज्ञापन संख्या U37 2019 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड हेतु विज्ञापित विभिन्न पदों में से सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु दिनांक 17/7/2021 और 18/7/2021 को आयोजित कंप्यूटर आधारित परीक्षा में कंप्यूटर पर टंकण परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्टेड अभ्यर्थियों संख्या परीक्षा दिनांक 13/12/2021 लखनऊ में आयोजित की गई थी। मतलब दोस्तों बता रहा है कि जो परीक्षा हुई थी पिछले साल नहीं, अभी 7वें महीने में जो हुई थी, तो उसके बाद जब उनका कंप्यूटर पर टाइपिंग टेस्ट हुआ तो उसकी रिजल्ट की बात की गई है कि उसका रिजल्ट आ चुका है। तो आप देख सकते हैं, इसमें लिखा है कि इस वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं अपने रिजल्ट को। और ये दोस्तों जो रिजल्ट आया है वो इन 9-12 कैंडिडेट्स का आया है। असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर पोस्ट कोड 7, ये टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है। आप देख लीजिए, इसमें मोहर वगैरह भी लगी है। ये है टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट। अगर आपका रोल नंबर भी इनमें से मैच करता है तो कंग्रेचुलेसन, अगर नहीं करता तो कोई बात नहीं भाई, तैयारी करो अगले साल। अगर कोई चीज़ समझ में ना आई हो इस वेबसाइट पर कैसे जाना है और भी कुछ, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ आप लोगों के और आपको तुरंत रिप्लाई कर दूंगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।